अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। हमारे पास आई है निसान डेज। इसका ना एक इशू आ रहा है ब्रेक के साथ। तो जब ब्रेक लगाते कस्टमर के थे उसमें आवाज़ आ रही है, तो इसके व्हील खोल के चेक करते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। आप देख सकते हैं इसकी जो डिस्क पैड है पूरी पूरी है, मगर इसमें एक इशू ये आता है कि ये जो इसके थे ना डिस्क पैड की थे ये हार्ड हो जाते हैं। हार्ड होने की वजह ये कि जैसे बारिशों में गाड़ी चलती है या पानी मारते हैं गर्म गाड़ी के ऊपर, तो इसके जो तय होते हैं ना ये हार्ड हो जाती हैं। आपको चेक करवा सकता हूँ, अगर कैमरामैन भाई दिखाएं। ये इस तरह मैं मार रहा हूँ, कोई निशान नहीं पड़ रहा है। तो इनको ना वॉश करके दोबारा दोबारा इसको इंस्टॉल करेंगे और देखेंगे, ठीक है, ये गाड़ी हमें क्या रिस्पॉन्स देती है। आप हमारे साथ रहिएगा। फाइनली आप देख सकते हैं कि गाड़ी की ना जो डिस्क पैड थी वो हमने फिट कर दी है। तो इंशाल्लाह इसमें आवाज़ नहीं आएगी। तो लाइक करें और शेयर करें, और हमारे चैनल को बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।